ये मौत बोतल खोलकर पैक मार लेती है। जय हिंद दोस्तों। दरअसल ये मौत शराबियों के घर में घुस जाती है। अभी बता दे भाई, अभी बता दे। और उन्हें अपने साथ ले जाने की बजाय बोतल खोलकर पैक चढ़ा लेती है, क्योंकि मैं जानता हूँ। अरे साला ये मर जाएगा रे। इधर बेचारी मौत की टांगे लड़खड़ाने लगती है भारी मिस्टेक हो गया सर। और टेंशन में गाड़ी के अंदर जाकर बैठ जाती है। मेरे को जाना पड़ेगा। लेकिन एक सेकंड, इधर बेचारी मौत को भी मरने का डर है, इसलिए सीट बेल्ट लगाती है। बहुत तकलीफ होती है। क्या करूं? आज मैं मर गया भैया। पत्नी के डर से सेंटर फ्रेश खाती है लो भैया। ये अभी ट्रेलर है, पिक्चर अभी बाकी है, मैं बोला है ना। और मुजरिम की जगह ये क्या बात है? पुलिस में ठोक देती है।